सो गाइज मैं आपको बता दूं कि जब हम लोगों के जो है बाल टूटते हैं तो एक आवाज आती है। आवाज आती है जो कि एक चींटी जैसे प्राणी होते हैं ना, छोटे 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 छोटे, वो ही सुन सकते हैं, हम लोग नहीं। तो जब अगर उनके बगल में अपना बाल टूट कर जो है गिर पड़े तो उनको इतनी तेज आवाज आती है कि जैसे कि हमारे बगल में 10-20 किलो का लोहा से पटक दिया गया हो धड़ाम से करके। ऐसे ऐसे सुनाई आती है। तो आप सोचिए कि अपने बगल में जो है कितनी सारी जो है आवाजें चल रही हैं, लेकिन अपन को सुनाई नहीं आती। वो बिल्कुल शुद्ध तरीके से है। हर किसी के लिए अलग अलग आवाजें हैं, अलग अलग क्वालिटी के कान बने हुए हैं। तो गाइस बताइए कि क्या आपके बाल झड़ते हैं? झड़ते हैं तो आप एक बार आवाज सुन के देखिए। तो गाइस कैसा लगा आपको फैक्ट जानकर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे अमेजिंग फैक्ट हम यहाँ पर लेकर आते रहते हैं गाइस।